نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا قال الله تبارك وتعالى في مقام اخر ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم صدق اللہ العظیم. جناب چیئرمین، مجھ سے قبل قائد ایوان، قائد حزب اختلاف اور سینئر پارلیمنٹیرین نے بات کی. میں ان سے ہٹ کر کچھ ایسی باتیں رکھنا چاہوں گا کہ جو اقوام متحدہ، او آئی سی، عرب لیگ، جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، ان کو تھوڑا سا جھنجھوڑنا چاہتا ہوں یا شرمسار کرنا چاہتا ہوں. جناب چیئرمین، 1947 میں پاکستان بنا اور 1948 میں 10 لاکھ فلسطینی مسلمانوں کو فلسطین سے بے دخل کر کے اور یہودیوں کو یہاں بسایا گیا، اور اس وقت بھی عالمی طاقتیں اور بالخصوص برطانیہ جو ہے یہودیوں کی پشت پناہی کرتا تھا اور فلسطینیوں کی زمین پر قبضہ کر کے، فلسطینیوں کو بے دخل کر کے یہاں ان کو بسایا گیا. اس کے بعد پھر چونکہ یہودی توسیع پسندانہ عزائم رکھتے تھے، تو انہوں نے فلسطینیوں کی زمین پر مزید قبضہ کرنا شروع کیا. تو 1966 میں ایک جنگ ہوئی اور اس میں بھی مسلمان شکست کھا گئے. پھر دوسری جنگ جو ہے 1973 میں ہوئی، یاسر عرفات بھی اس وقت زندہ تھے اور وہ قیادت بھی کر رہے تھے. اس جنگ میں بھی مسلمانوں کو شکست ہوئی، بلکہ بہت سارے فلسطین کے علاقوں پر، مصر کے علاقوں پر اور لبنان کے بہت سارے علاقوں پر جو ہے وہ اسرائیل نے قبضہ کیا. اور پھر 1980 کے دہائی میں یہ تیسری جنگ ہوئی، اور اس جنگ کا بھی یہی اثر ہوا. چونکہ مسلمان خواب غفلت میں رہ کر اور کہیں بھی انہوں نے جرات کا مظاہرہ نہیں کیا، اور امریکہ، برطانیہ، یورپی ممالک سب کے سب جو ہے وہ اسرائیل کی پشت پر کھڑے ہوئے اور وہاں بھی فلسطینیوں کو شکست ہوئی. پھر 2000 میں بھی ایک جنگ ہوئی اور فلسطین بیچارے مرتے رہے، کٹتے رہے، مسلم دنیا جو ہے وہ تماشا بنی رہی. جناب چیئرمین، اب یہ جو جنگیں ہوئی ہیں، پھر اس پہ قراردادیں پاس ہوئی ہیں، اقوام متحدہ نے قراردادیں پاس کی ہیں، اور اس میں یہ کہ فلسطینیوں کو بھی جینے کا حق دیا جائے، لیکن کسی ایک قرارداد پہ بھی میرے خیال میں آج تک کوئی عمل درآمد نہیں ہو سکا. اب یہاں بات یہ ہے کہ جی حماس یا فلسطینی جو مزاحمتی جنگ لڑ رہے ہیں، انہیں دہشت گرد بھی کہا جا رہا ہے، انہیں بہت کچھ کہا جا رہا ہے کہ وہ زیادتی کر رہے ہیں. میں اقوام متحدہ کا آئین اور اس کا دستور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. جناب چیئرمین، اقوام متحدہ کا آئین کہتا ہے کہ کوئی شخص، کوئی قوم، کوئی ملک بلا جواز، کسی جواز کے بغیر ہی کسی فرد پر، کسی قوم پر، کسی ملک پر حملہ کرتا ہے تو اس فرد کو، اس قوم کو، اس ریاست کو دفاع کا حق پہنچتا ہے. عراق پر الزام لگا کہ جی عراق جوہری اسلحہ بنا رہا ہے، اقوام متحدہ نے ایک وفد بنایا اور عراق بھیجا، عراق کی چھان ماری انہوں نے، کہیں بھی ان کو جوہری اسلحہ بنانے
जाने का मवाद नहीं मिला। जब ये वफद वापस आया और उन्होंने रिपोर्ट पेश की तो अक्वामे मुत्तहिदा ने यह फैसला दिया कि अब इराक पर हमला बिला जवाज होगा, और जर्मनी ने भी कहा कि ऐसी सूरत में इराक पर हमला बिला जवाज है। लेकिन उसके बावजूद अमेरिका या उसके जो इत्तेहादी थे ताकत के बलबोते पर इराक की हुकूमत को तबाह बर्बाद कर दिया, रियासत को बर्बाद कर दिया, उनके तेल के कुओं पे कब्जा कर लिया। अब वहां एक मुजाहमती जंग शुरू हुई तो उनको दहशतगर्द कहा गया, जबकि अक्वामे मुत्तहिदा ने फैसला सादर किया कि ऐसी सूरत में इराक पे हमला नाजायज है। उसके बावजूद अमेरिका ने हमला किया, और जो मुदाफियत कर रहे थे अपने मुल्क को बचाने के लिए उनको दहशतगर्द कहा गया। इसी तरह अफगानिस्तान के साथ यही कुछ हुआ। नेटो 48 ममालिक के साथ आके अफगानिस्तान में दाखिल हुआ और 20 साल तक मुसलसल अफगानियों का कत्लेआम किया, लेकिन अफगानियों ने मुजाहमत नहीं छोड़ी, दिफाई जंग नहीं छोड़ी, दिफाई जिहाद नहीं छोड़ा। अल्लाह के फजल व करम से अमेरिका और उसके इत्तेहादियों को शिकस्त से दो चार किया, और उससे पहले सोवियत यूनियन आया था, वो आपको पता है। तो अर्ज करने का मकसद ये है कि क्या ये आलमी इदारे सिर्फ बड़ी ताकतों के मफादात के तहफ्फुज़ के लिए बनाए गए हैं, या अमेरिका के मफादात के तहफ्फुज़ के लिए बनाए गए हैं? अब तक तो जो जब से ये इदारे बने हैं अब तक जो हकीकत हाल सामने आई है तो वो एक तरह से अमेरिका और बड़ी ताकतों की लौंडी का किरदार अदा कर रहे हैं। चाहे जब भी कोई कमजोर मुल्क का मसला हो तो उस हवाले से आप देखते हैं कि कभी अमेरिका वीटो करता है, कभी और सुपर ताकत वीटो करता है। सलामती कौंसल में जब भी ऐसे मसाइल चार एक तरफ एक एक तरफ वो वीटो करता है तो बस बात ही खत्म हो गई। इसमें यानी ये भी नहीं है कि कोई सादा अक्सरियत से हो, बल्कि एक मेंबर भी अगर वीटो कर दे तो वो फैसला नहीं पाता। कश्मीर के हवाले से यही करारदादे पास हुई। कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश की कि उन करारदादों पर अमल हो, लेकिन आज तक उन करारदादों पर अमल नहीं हो सका। तो जनाब चेयरमैन, मैं इस हवाले से अर्ज रखना चाहता हूं कि हाल ही में जो अक्वाम मुत्तहिदा में जो करारदाद पेश हुई है और पास हुई है, जिसके हक में 120 ममालिक ने वोट किया है और मुखालिफत में 14 वोट आए हैं, जबकि अमेरिका कनाडा समेत 45 ममालिक ने गैर जानिबदार रहने का फैसला किया है। तो जनाब चेयरमैन, अब ऐसे में ऐसे करारदादों की क्या अहमियत है, क्या हैसियत है, क्या बड़े ममालिक अपने मफादात के हवाले से तमाम ममालिक पे दबाव डालकर करारदादे पास भी करवाते हैं और उन पर अमल दरामद भी करवाते हैं, लेकिन फलस्तीनी मुसलमान जो अपनी दिफा की जंग लड़ रहे हैं और काबिज इज़राइल के खिलाफ माल जान इज्जत आबरू की कुर्बानी दे रहे हैं, अभी भी हजारों लोग शहीद हो चुके हैं, बच्चे यतीम हो रहे हैं, बूढ़ों को कत्ल किया जा रहा है, ख्वातीन को कत्ल किया जा रहा है, कहां गया अक्वामे मुत्तहिदा और उसकी करारदादे, उसका किरदार कहां है? ओआईसी कहां, ओआईसी खड़ी है, इस्लामी दुनिया कहां खड़ी है, कब उनकी गैरत जागेगी? फलस्तीन की माएं चीख चीख कर पुकार रहे हैं कि है कोई सलाहुद्दीन, है कोई महमूद गजनवी, है कोई मोहम्मद बिन कासिम जो हमें इन मजालिम से बचाए, लेकिन किसी की जमीर जो है वो बेदार नहीं हो रहा। बल्कि मुस्लिम दुनिया तो मैं समझता हूं कि सिवाय इसके कि जंग बंद होनी चाहिए, जंग बंद होनी चाहिए, उनका जमीर मुर्दा हो चुका है, उनमें ये हिम्मत नहीं है, उनमें ये जुरत नहीं है कि किबले अव्वल के मुहाफिजीन के साथ खड़े होके और ये भी कह दे कि हम अपने भाइयों के साथ हैं।
ईरान की बात की जाती है, तुर्की की बात की जाती है, पाकिस्तान की बात की जाती है, कौन सा अमली इकदाम किया? सिर्फ जुबानी। और इससे मैं समझता हूं कि फलस्तीनियों का मसला हल नहीं होगा जब तक के एक मुअसर किरदार सामने नहीं आएगा। मुस्लिम दुनिया के पास सब कुछ है, अगर वो तेल बंद कर ले, गैस बंद कर ले, बाकी ताल्लुकात मुनक़ति करें, वक्ती तौर पर करें, क़िबले अव्वल की आज़ादी के लिए करें, तो मैं समझता हूँ इनमें शायद ये हिम्मत ये जुरत नहीं है कि ये कोई ऐसा काम कर सके। जनाब चेयरमैन, ये जंग जो फलस्तीनियों ने शुरू की है, जो हमास ने शुरू की है, मैं उनको सलूट करता हूँ, मैं उन्हें सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने बगैर वसाइल के, बगैर कोई बड़ी ताकत होने के, अब जाहिर करते क्या, 75 साल से मुसलसल मारे खा रही हैं, मुसलसल बच्चे यतीम हो रहे हैं, मुसलसल खवातीन की बेहुरमती और अजमत दरी हो रही है, बूढ़े कत्ल हो रहे हैं, आखिर क्या करते वो? मजबूरन उन्होंने जंग शुरू की इसराइल से, और इसराइल सुपर ताकतों की पुश्त बनाए उसको हासिल है, बरतानिया की पुश्त बनाए उसको हासिल है, अमेरिका की पुश्त बनाए उसको हासिल है, मगरिब की पुश्त बनाए उनको हासिल है, तमाम सिर्फ पुश्त बनाए हासिल नहीं, बल्कि जैसे अली जफर साहब ने फरमाया कि उनको सपोर्ट कर रहे हैं, माली सपोर्ट कर रहे हैं, असलहा दे रहे हैं, हर किस्म का असलहा, और कारपेट बमबारी हो रही है फलस्तीनियों पे। जुर्म क्या है? अपने जमीन पे बैठे हुए उनको मारा जा रहा है, उनका कत्लेआम किया जा रहा है, उनकी जमीन छीन कर उस पर कब्जा करके उनको मारा जा रहा है। कब आलम इंसानियत की जमीन बेदार हो जाएगी? कब फलस्तीनियों को इंसाफ मिलेगा? तो इसलिए जनाब चेयरमैन, मैं समझता हूं कि पाकिस्तान एक बड़ी कुव्वत है, और पाकिस्तान अगर इस पे कमर बस्ता होकर सफारतकारी और पूरी दुनिया और मुस्लिम दुनिया को थोड़ा सा झंझोड़ के उनको गैरत दिलाएं, और अमेरिका और बाकी दुनिया पर अक़वाम-ए-मुत्तहिदा पर दबाव डालें कि पहले मरहले पर जंग बंदी करें, और उसके बाद जब तक फलस्तीनी रियासत कायम नहीं होगा, यरूशलम फलस्तीन का दारुल खिलाफा नहीं होगा, बैतुल मक़दिस आज़ाद नहीं होगी, ये जंगें चलती रहेंगी। और इसराइल भी याद रखे कि ये जंग खत्म होने वाली नहीं है, अगर वो इस तरह इस कुव्वत के साथ इस दबाव के साथ फलस्तीनियों का कत्लेआम करना चाहेगा तो ये मुमकिन नहीं है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान सिर्फ बयानबाजी पर न करे बल्कि मैदान में कूदे, और इसी तरह ईरान है, इराक है, और तुर्की है, और सऊदी अरबिया है, बाकी दुनिया है, मलेशिया, इंडोनेशिया, बड़ी दुनिया है, मुस्लिम एक बहुत बड़ी कुव्वत है, सब मिलके यकसू होके, और OIC और अरब लीग, ये मतलब तमाशा बनने के बजाय कोई किरदार अदा करें। बहुत शुक्रिया।